20 वॉट की एलईडी बैटन का आप लोगों से काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रहा था, तो हमने ये अभी कुछ दिनों पहले ही लॉन्च की है और इसमें काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर्स भी लग रहे हैं कस्टमर्स के। तो आप लोग भी जल्द से जल्द स्टॉक खत्म होने से पहले ऑर्डर कीजिए। वैसे तो रेगुलर सप्लाई मिल जाएगी आपको। इसकी मास्टर पैकिंग 50 पीस की रहने वाली है। इसके साथ इसका बॉक्स भी आएगा, इस तरीके का बॉक्स रहेगा जिस पर आप अपना खुद का ब्रांड भी करवाना चाहते हैं तो आपका ब्रांड बॉक्स के ऊपर भी प्रिंट हो जाएगा और एलईडी ट्यूबलाइट बटन के ऊपर भी आपका खुद का ब्रांड प्रिंट करके आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ इसमें आपको बता दूं, हाउसिंग पूरी नई हाउसिंग है, नई आपकी एमसीपीसी भी है, नया ड्राइवर है, कुछ भी इसमें सेकंड का यूज नहीं किया गया है। और आपको अपना ब्रांड करवाना है तो ब्रांडिंग की भी सुविधा हमारे पास आपको मिल जाएगी। तो जल्द से जल्द ऑर्डर कीजिए। 50 पीस का मास्टर पैकिंग है, मिनिमम ऑर्डर 50 पीस रहने वाला है, जितना मर्जी उतना क्वांटिटी आप ले सकते हैं।